छींक एक बॉडी का रॉकेट लॉन्च है। सोचो, जब आप छींकते हो तो हवा 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बाहर निकलती है, मतलब एक कार की स्पीड जितनी तेज। लेकिन सवाल यह है, हम छींकते क्यों हैं और इसके पीछे का साइंस क्या है? हमारी नाक एक नेचुरल सिक्योरिटी गार्ड है। जब डस्ट, पॉलन, स्मोक या कोई इरिटेंट अंदर घुसने की कोशिश करता है, नाक के अंदर एक सेंसर एक्टिवेट हो जाता है। ये सेंसर सिग्नल भेजता है ब्रेन के एक स्पेशल पार्ट स्नीज सेंटर को, जो ब्रेन स्ट्रीम में होता है। फिर ब्रेन ऑर्डर देता है, रेडी सेट अच्छो, और छींक लॉन्च हो जाती है। छींक एक फुल टीम एफर्ट है। सबसे पहले लंग्स डीप ब्रीथ लेते हैं, फिर डायफ्राम और चेस्ट मसल्स कंप्रेस करते हैं। ग्लॉटिस या विंड पाइप का एक गेट कुछ सेकंड्स के लिए क्लोज हो जाता है और फिर एकदम ब्लास्ट के साथ गेट खुल जाता है और हवा, म्यूकस बाहर शूट हो जाता है। क्या आप जानते हो, एक सिंगल छींक में 1 लाख से ज़्यादा ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। जब कोई बंदा छींकता है तो जर्म्स 6 फीट तक ट्रैवल कर सकते हैं और इसलिए हमेशा छींक को टिश्यू या एल्बो में कवर करना चाहिए, वरना जर्म्स फ्री में वर्ल्ड टूर कर लेंगे। छींक से जुड़ी कुछ और इंटरेस्टिंग बातें। लाइट देखकर भी कुछ लोग छींकते हैं। इसे कहते हैं फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स। अगर आप छींक को रोकने की कोशिश करते हो तो प्रेशर अंदर बिल्ड हो जाता है, जो डेंजरस हो सकता है। कभी कभी ईयर ड्रम तक डैमेज हो जाता है। और हाँ, जब आप छींकते हो तो आपके दिल का बीट एक फ्रैक्शन के लिए स्लो हो जाता है, पर रिलैक्स, दिल रुकता नहीं है। एक और फन फैक्ट, स्नीज करते वक्त आपकी आंख अपने आप बंद हो जाती है ताकि जर्म्स आंखों तक ना पहुँचे, और एक स्नीज में लाखों माइक्रोस्कोपिक ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब आप छींकोगे, याद रखना ये सिर्फ एक रिफ्लेक्स नहीं, बल्कि आपके बॉडी का डिफेंस सिस्टम है। नोज़ और ब्रेन की टीम वर्क से होता है ये रॉकेट लॉन्च। और हाँ, मैनर्स भी याद रखो। एल्बो या टिश्यू का यूज़ करो ताकि जर्म्स का फ्री टूर ना हो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।